लाइट नहीं है, चलो फ्लैश करो और हाँ करो। 2 मिनट। थोड़ा बाल का स्पीड से आ रहा है भाई, और बाहर भी पानी पीने को पूरी आंख कम करें तो वो भी मिला सकती है, वो तो वैसा करना पड़ेगा ना। हाँ सरकार का मत करे। मामू थोड़ा साइड हो जाओ, मामा थोड़ा साइड हो जाओ ना, हट जाओ ना थोड़ा सा।